हम लोग आ गए हैं सरोजनी नगर। भाई दिल्ली आए और सरोजनी नगर मार्केट नहीं आए तो क्या खाक दिल्ली आए हो? तो चीप शॉपिंग करनी है आपको यहाँ पे दिल्ली में तो सरोजनी नगर से ज़्यादा सस्ते में आपको कहीं नहीं मिलेगा। यू मस्ट कम हियर। 50 रुपए से 50 रुपए से 50 रुपए से 50 रुपए देख लो। जितना भी वो प्राइस बोले ना उसका बिल्कुल आधा बोलना और आगे बढ़ जाना, अपने आप बुला लेंगे वापस। ये मेरा एक्सपीरियंस है तो मैं बोल सकती हूँ। यहाँ आके अगर आप 400-500 रुपए में कुछ सामान खरीद रहे हो तो वो कम्प्लीटली वेस्ट है, वेस्ट है। कितने कपड़े आ जाएंगे प्रियंका? सी 50 रुपीज़ ओनली 50 रुपए में आपको यहाँ पे बहुत कुछ मिल रहा है। बट बी वेरी केयरफुल कि वो डिफेक्टिव ना हो। कपड़े चुनते वक्त कहीं से कोई धागा वगैरह निकला हो, ध्यान रखें। चार तो ले ही लेगी ये, 100 के 4 टॉप तो ये ले ही वो मिलते हैं यार यहाँ पे, वो 100 रुपए की वो लगाते हैं So पट्टी। this is like a go-to place अगर आपको आना है चीप शॉपिंग करने के लिए। और वैरायटी, देयर इज अ लॉट ऑफ वैरायटी, यू कैन कम हियर। जो एक्सपेंसिव ब्रांड्स आपको शोरूम्स में मिलते हैं वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा चीप रेट में मिलते हैं, हाफ रेट पे मिलते हैं। चमकाना है कि हमने H&M और फॉरएवर पहना है तो आना। हाँ बट यहाँ पे आके आप जो मेकअप के लोग सामान बेचते हैं वो मत खरीदना क्योंकि वो आपकी स्किन के लिए अच्छा नहीं है। या अवॉइड लाइक स्किन हाँ। थिंग्स या शूज या ऐसे टाइप की चीज़ें आप अवॉइड कर सकते हैं। बट यू कैन डेफिनेटली कम हियर फॉर क्लोथिंग एंड अ लॉट ऑफ एक्सेसरीज। So definitely come to Sarojini Nagar market. Let's go shop. Yes, let's go. Zara for 200. Can you imagine? एक्सपेंसिव मॉल्स में जो आपको 2000-3000 से कम में नहीं मिलता है, यहाँ पे आपको 200-300 में। तो हाफ प्राइस जो हमने बोला था, हाफ प्राइस से भी ज़्यादा 20%, 10% of the money that you're going to spend, and you can actually have a bulk of clothes, bulk of branded clothes. 200 फिक्स प्राइस। ये भी अच्छा है। दिल्ली हाट जो है आपको दिल्ली में 3 जगह पे मिलेगा, पीतमपुरा, INA और एक वेस्ट दिल्ली की साइड। लेकिन सबसे पॉपुलर और सबसे पुराना जो है वो INA का दिल्ली हाट ही है। ये बहुत ही बड़ा हो गया, झूमर झूमर करूँ। प्रियंका को कुछ पसंद नहीं आता है। दिल्ली हाट इस सिटी का बहुत पुराना एक हाट है। यहाँ पे बहुत ही अलग अलग तरीके की चीज़ें मिलेंगी, मोस्टली एथनिक चीज़ें मिलेंगी। और अगर आप दिल्ली आ रहे हैं या दिल्ली के ही हैं तो आपको दिल्ली हाट के बारे में ज़रूर पता होगा। थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हाथ करघा का काम होता है, हैंडीक्राफ्ट्स का काम होता है। अलग अलग स्टेट्स के बहुत सारे क्राफ्ट्स हमको देखने को मिलते हैं। और अच्छी बात, मज़े की बात यह है कि आज यहाँ पे क्राफ्ट्स मेला है। यहाँ पे आपको कपड़ों के अलावा, चीज़ों के अलावा खाने को भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। मोस्टली हर एक स्टेट्स की चीज़ें होती हैं यहाँ पे, छोटे छोटे स्टॉल्स होते हैं। जैसे बंगाल का है या नॉर्थ ईस्ट का हो गया, मेघालय का हो गया, नागालैंड का हो गया। तो आपको बहुत अच्छी फास्ट फूड यहाँ पे डेफिनेटली मिलेगा।
बंगाली गाने चलाऊंगी करंट फेवरेट इज तुम्हारी नींद उड़ गई? यस। तोमा के विच सॉन्ग डू यू लाइक? अभी रिसेंट एक सॉन्ग आया है तोमाके। तोमा के। हम लोग सीआर पार्क में हैं। मेरा कॉलेज यहाँ पे है, मैं इधर ही पास में पढ़ी हूँ, तो मैं यहाँ पे आती थी और बचपन से भी मैं यहाँ आती थी क्योंकि मैं बंगाली हूँ। कुड़ी टाका चाटते दाओ। कुड़ी, सॉरी इट वाज टू फास्ट फॉर यू। कुड़ी टाका टाकार, नाउ यू से कुड़ी टाकार चाटते चाटे दाओ। डाओ। कुड़ी कुड़ी नहीं है पंजाबी वाला, इट्स कुड़ी। आधा मुझे दे दो, एक पूरा ये नहीं खा पाई। क्या तुम बंगाली हो लेकिन मैं पंजाबी हूँ। उसके बाद भी मैं बहुत बार सीआर पार्क आ चुकी हूँ, लेकिन कभी मैंने फुचके नहीं खाए यार। I don't know what she was doing. पता नहीं क्यों आती थी उसमें। वो इंतजार था ना कि तू लेकर आएगी। लेकिन सीआर पार्क में आपको फुचके तो मिलेंगे ही मिलेंगे। आप फुचका खाइए, यहाँ पे आइए, क्योंकि फुचका बहुत फेमस है, जो कि दिल्ली की गोलगप्पे हैं। दिल्ली के गोलगप्पों से फुचका कैसे डिफरेंट है? हाँ। सिर्फ नाम का डिफरेंस है, दिल्ली का फ्लेवर ही मिलेगा आपको असली फुचका खाना है तो कोलकाता जाइए, ट्रेडिशन खाइए। तो लेकिन अगर आपको फील करना है थोड़ा बंगाली और आपको गोलगप्पों में भी थोड़ी फील चाहिए, फीलिंग दैट ओके दिस इज अ बंगाली गोलगप्पा, तो फिर सीआर पार्क आ जाइए। सीआर पार्क आ जाइए। सारी यहाँ पे बंगाली स्वीट्स हैं और मुझे एक भी नहीं पता वो गई है अभी अंदर ओहिनी। मिष्टी दोई ओवररेटेड। सॉरी मम्मी सॉरी। जिलेबी, जलेबी, छानार जिलेबी, जिलीपी, छानार जिलीपी और खीर पुली। दिस इज इजी। खीर पुली। এবার তুমি ঠিক আছে ঠিক আছে। यहाँ पे बंगाली मिठाइयाँ मिलती हैं, द बंगाली स्वीट्स, मैंने कभी which नहीं are खाई। very delicious, sweets and non-veg. So it's very famous for its street food. बहुत हाँ। सारी स्ट्रीट फूड है। मार्केट 1 है ये, यहाँ पे 3 मार्केट है, मार्केट 1, मार्केट 2, मार्केट 3 और Okay. मार्केट 1 में है हम लोग। और यहाँ पे जो है बहुत स्ट्रीट फूड है, यहाँ पे फिश मार्केट है और यहाँ पे फुचका है। बहुत कुछ मिल जाएगा, मतलब प्रॉपर स्ट्रीट फूड है, खाना पीना फुल आपका जो है सीआर पार्क में खाना पीना होने वाला है। सो मस्ट विजिट। हाँ, दिल्ली टॉप 20 में सीआर पार्क इज मस्ट विजिट। सो कम टू सीआर पार्क और आके आप यहाँ पे फुचके खाइए, मिठाइयाँ खाइए, काठी रोल खाइए, स्ट्रीट फूड जो मन में आए खाओ यार, जो मन में आए और खाओ। बंगाली गाने सुनो, क्योंकि सीडीज, पुराने सीडीज के यहाँ पे बहुत सारे शॉप्स हैं और बंगाली गाने चलते रहते हैं। मुझे अच्छे लगते हैं बंगाली गाने। एंड इट्स ब्यूटीफुल। ये है एबीपी न्यूज़, आपको रखे आगे।